अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हार्ट साउंड। यानी जो हमें हमारी जो हार्ट साउंड होती है वो कैसे प्रोड्यूस होती है, जो हमें सुनाई देती है। अभी भी आप इसको फ़ील कर सकते हैं। अभी आप अपना जो दिल है वहाँ पर इस तरह हाथ रखें, तो आप इसकी साउंड को सुन सकते हैं। लेकिन इसमें एक आपको जो बतानी थी बात वो ये है कि हार्ट की जो साउंड्स है ना, वो 4 प्रोड्यूस होती हैं, लेकिन हमें सिर्फ़ 2 सुनाई देती हैं। ठीक है? इसके बारे में हम डिटेल जानते हैं, हमें 2 क्यों सुनाई देती हैं। वो जो दूसरी 2 साउंड्स हैं, वो हमें कैसे सुनाई देंगी। तो इसके बारे में डिटेल जानने के लिए आपको ये पूरा लेक्चर देखना पड़ेगा। तो जुड़े रहिए हमारी इस वीडियो के साथ, तो हम आपको हर चीज़ बहुत अच्छे से समझाएँगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे हार्ट साउंड। इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। इसके इंट्रोडक्शन में हमारे पास क्या आ जाता है? इंट्रोडक्शन में हमारे पास है हार्ट साउंड्स आर द साउंड्स। हार्ट साउंड्स वो साउंड्स हैं जो प्रोड्यूस होती हैं, पैदा होती हैं बाय द मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट। मतलब ये कोई केमिकल एक्टिविटी नहीं होती, मैकेनिकल एक्टिविटी होती है। मैकेनिकल एक्टिविटी क्या होती है? या कॉन्ट्रैक्शन होती है या रिलैक्सेशन होती है। हार्ट का मैकेनिकल वर्क करना, ये जो होता है उसकी वजह से हमारे पास साउंड प्रोड्यूस होती है। अब ये कब-कब प्रोड्यूस होती है? ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल, ठीक है? 1 कंप्लीट हार्ट बीट, ठीक है? अगर एक कार्डियक साइकिल होगा तो उसके अंदर 4 दफ़ा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। वो कब-कब होगी वो हम आगे देखेंगे। अब यहाँ पर क्या है कि हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड बाय, हार्ट साउंड्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं? फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द चैम्बर्स ऑफ द हार्ट। हमने अच्छे तरीके से देखा है चैम्बर्स क्या होती हैं। 4 चैम्बर्स होती हैं हार्ट की। ये हमने सब कुछ डिटेल से देखा। आप स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट को देखिए, आपका हार्ट कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो फिर आपको ये वाला लेक्चर अच्छे से समझ आएगा। आप पिछले भी जो 3 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं आप उसे देखें। तो फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द चैम्बर ऑफ द हार्ट, ठीक है? चैम्बर्स क्या होती हैं? ये हमारे पास 4 चैम्बर्स होती हैं हार्ट की। सेकंड क्या है? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट मसल। हार्ट मसल कौन से हैं? इनको हम कार्डियक मसल भी कहते हैं। यानी जब वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तब ये भी बायस बनते हैं साउंड प्रोड्यूस करने का, ठीक है? साउंड प्रोड्यूस करने का बायस हार्ट कॉन्ट्रैक्शन भी होती है। अब है क्लोजर ऑफ द हार्ट वॉल्व्स। वॉल्व्स क्या होती हैं? हम ये भी देखी थी, हमारे पास ट्राइकुस्पिड वॉल्व होती है, बायकुस्पिड वॉल्व्स होती हैं। तो एवी वॉल्व, सेमी ल्यूनर वॉल्व उसके अंदर आ जाती हैं ये। तो जब ये क्लोज़ होती है ना, क्लोज़ क्यों होती है? ताकि जो ब्लड का फ्लो है वो वापस ना जा सके। वेंट्रिकल में अगर ब्लड आ गया है तो वापस आर्टरीज़ में ना जा सके, उस वजह से इसकी वॉल्व्स बंद हो जाती हैं। तो जब वॉल्व्स बंद होती हैं तो हमारे पास साउंड प्रोड्यूस होती है। अब ये कि हम हार्ट साउंड्स को कैसे सुन सकते हैं? तो हार्ट साउंड को सुनने के भी कुछ मेथड होते हैं, वो देखते हैं। हार्ट साउंड्स आर हेयर्ड बाय, सुनी जाती है प्लेसिंग द ईयर ओवर द चेस्ट। और हम इसको ये भी कर सकते हैं कि हम अपने कान को खुद तो नहीं हम सुन सकते, लेकिन अगर आप किसी की सुनना चाहते हैं तो हम जो अपने कान को उधर रख कर भी, उनकी चेस्ट पर रख कर भी उसकी हार्ट बीट को सुन सकते हैं, अगर आपके पास स्टेथोस्कोप नहीं है। अगर आपके पास स्टेथोस्कोप है तो वेल एंड गुड। तब क्या करते हैं हम बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप और माइक्रोफोन, दीज साउंड्स कैन आल्सो बी रिकॉर्ड ग्राफिकली, ठीक है? ये आपको स्टेथोस्कोप का तो आप सबको पता होगा। ये अब आपको माइक्रोफोन की इमेज नज़र आ रही होगी। तो ये हमारे पास माइक्रोफोन होता है, ठीक है? तो हम किसकी मदद से सुनते होते हैं? एक स्टेथोस्कोप से और एक माइक्रोफोन से। अब दीज साउंड्स कैन आल्सो बी रिकॉर्डेड ग्राफिकली। हम इसको ग्राफिकली भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब ग्राफिकली रिकॉर्ड करने के लिए हमारे पास ईसीजी होती है। अब है हमारे पास डिफरेंट हार्ट साउंड्स। तो साउंड्स डिफरेंट जो हार्ट साउंड्स हैं हम उसको देखेंगे। ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल 4 हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक कार्डियक साइकिल के दौरान 4 हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं। एक होती है फर्स्ट हार्ट साउंड, उसे हम S1 भी कहते हैं। एक होती है सेकंड हार्ट साउंड, उसे हम S2 भी कहते हैं। एक होती है थर्ड हार्ट साउंड, उसे हम S3 भी कहते हैं। एक होती है फोर्थ हार्ट साउंड, उसे हम S4 भी कहते हैं। अब हम देखेंगे व्हाट इज क्लासिकल हार्ट साउंड, कि क्लासिकल हार्ट साउंड कौन सी होती हैं। अब उन 4 साउंड में से कुछ हैं जो क्लासिकल है। क्लासिकल हार्ट साउंड्स क्या होती हैं? तो देखते हैं। द फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड्स आर कॉल्ड क्लासिकल हार्ट साउंड्स। इस बात को अच्छे से याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको पता होनी चाहिए। वाइवे में जो है वो पूछा जा सकता है कि व्हाट इज क्लासिकल हार्ट साउंड, तो आप कहें द फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड्स आर कॉल्ड क्लासिकल हार्ट साउंड्स। क्यों इसको क्लासिकल कहा जाता है? बिकॉज दे आर नॉर्मली हेयर्ड विद अ स्टेथोस्कोप। क्योंकि ये नॉर्मली हेयर हो सकते हैं, इसको हम आसानी से सुन सकते हैं, इसलिए हम इसको क्या कह देते हैं? क्लासिकल हार्ट साउंड। अब फर्स्ट हार्ट साउंड साउंड्स लाइक लब। यानी जो हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड होती है उसकी आवाज होती है लब, और जो सेकंड हार्ट साउंड होती है उसकी आवाज होती है डब, और डब भी कहते हैं, डब और डब। तो हम इसको देखें।
ये 2 जो स लाउडर ये जो 2 होती हैं साउंड्स, ये लाउडर भी होती हैं और मोर प्रोमिनेंट होती हैं, ठीक है? ये 2 साउंड्स लाउडर और मोर प्रोमिनेंट होती हैं। तो हमारे पास कैसी आवाज़ आती है जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करता है, हमारे पास आती है लब डब लब डब लब डब। तो ये हमारे पास जो साउंड्स है वो हमारा हार्ट प्रोड्यूस करता है। अब इसी तरीके से जो हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड है, ये क्या है? द थर्ड हार्ट साउंड इज़ अ सॉफ्ट, ये बहुत सॉफ्ट होती है एंड लो साउंड और बहुत ही लो साउंड होती है। इसकी जो आवाज़ है वो इतनी ज़्यादा नहीं होती और नॉर्मली इट इज़ नॉट हेयर्ड, और नॉर्मली तौर पर ये हमें सुनाई नहीं देती। विद अ स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप की मदद से ये हमें नॉर्मली सुनाई नहीं देती। इट कैन बी हेयर्ड, ये सुनी जा सकती है विद अ माइक्रोफोन। माइक्रोफोन तो आप पहले ही देख चुके हैं वो क्या होता है, तो आप इसकी मदद से थर्ड हार्ट साउंड भी सुन सकते हैं। ठीक है, अब हमारे पास है फोर्थ हार्ट साउंड। तो द फोर्थ हार्ट साउंड इज नॉर्मली नॉट ऑडिबल, ये सुनी ही नहीं जाती, नॉर्मली तौर पर नहीं सुनी जा सकती। अगर कोई इंसान नॉर्मल है ना, वो बीमार नहीं है, तो ये फोर्थ हार्ट साउंड नहीं सुनाई देती। इट बिकम्स ऑडिबल, ये ऑडिबल होती है ओनली इन डिजीज कंडीशंस, जब कोई बीमार होता है तब ही फोर्थ हार्ट साउंड हमें सुनाई देती है। इट इज मेनली स्टडीड बाय फोनोकार्डियोग्राम। ठीक है, अगर हमने इसको कैसे स्टडी किया था, फोनोकार्डियोग्राम, ये क्या होता है, ये ग्राफिक रिकॉर्डिंग होती है ऑफ हार्ट साउंड की। ठीक है, फोनोकार्डियोग्राम क्या होता है, ये ग्राफिक रिकॉर्डिंग होती है हार्ट साउंड की। मतलब जब हमें हार्ट साउंड की फोर्थ जो साउंड है वो सुनाई नहीं देती, तो फिर हमें कैसे पता चला कि इसमें फोर्थ हार्ट साउंड भी है? सवाल पैदा होता है ना, तो इसको हमने स्टडी किया था फोनोकार्डियोग्राम उसकी मदद से। तो ये क्या था, फोनोकार्डियोग्राम क्या है, ये ग्राफिक रिकॉर्डिंग ऑफ हार्ट साउंड है। तो ऐसे हमें पता चला था कि भाई यहाँ पर फोर्थ हार्ट साउंड भी एग्जिस्ट करती है। अब यहाँ पर है इम्पोर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड। हार्ट साउंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन क्लिनिकल प्रैक्टिस। क्लिनिकल प्रैक्टिस में हार्ट साउंड बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये चेंजेस इन हार्ट साउंड्स हेल्प डॉक्टर्स डायग्नोज हार्ट डिजीजेस, स्पेशली डिजीज ऑफ द हार्ट वॉल्व्स। तो क्या होता है कि हार्ट साउंड जो होती हैं ये डॉक्टर्स के लिए बहुत हेल्पफुल होती हैं कि वो इसको डायग्नोज कर हार्ट की डिजीजेस बता सकते हैं, स्पेशली डिजीजेज ऑफ द हार्ट वॉल्व। जो हमारे पास हार्ट वॉल्व के रिलेटेड डिजीजेज होती है ना, वो स्पेशली इसमें इंक्लूड है। तो आपने देखा होगा कि जब कोई इंसान ज़्यादा जो है ना वो बीमार होता है, या कोई अचानक या कोई एक्सीडेंट का केस हो या कोई भी ऐसा केस हो, तो जो डॉक्टर्स हैं वो जल्दी से स्टेथोस्कोप को इस्तेमाल कर कर उसके हार्ट बीट को चेक करते हैं कि आया हार्ट को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा, हार्ट ठीक है या नहीं। तो ये एक डॉक्टर जो है वो इस साउंड को अच्छे से पहचानता है कि हार्ट की साउंड कैसी होती है, तो वो इसकी हेल्प से बता सकता है कि हार्ट की साउंड में कुछ चेंजिंग है या नहीं है। ठीक है, तो वो इसकी मदद से जो हार्ट की डिजीज है उसे डायग्नोस भी कर सकता है। सबसे पहले हमारे पास आती है फर्स्ट हार्ट साउंड S1। व्हेन इट अकर्स ड्यूरिंग, जब ये होती है तो ये कब होती है, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड, व्हेन वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट बट ब्लड डज नॉट येट लीव। ये आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है, ये भी हम हार्ट साइकिल में अच्छे से पढ़ चुके हैं, आप देख सकते हैं, वो वाला लेक्चर भी इस चैनल में अपलोड है। आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का हम इधर छोटा सा रिव्यू दे देते हैं। तो आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है कि जब वॉल्यूम ब्लड का सेम हो, यानी दोनों तरफ से वॉल्व्स बंद हो जाती हैं, जिसकी वजह से ब्लड उसके अंदर रह जाता है, वेंट्रिकल्स के अंदर रह जाता है, और वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट भी होती हैं, लेकिन अभी तक जो ब्लड है उसने वेंट्रिकल को छोड़ा नहीं होता, उसके अंदर सेम वॉल्यूम होता है ब्लड का। तो इसको हम कहते हैं आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। तो इसके दौरान भी एक हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, इस आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के दौरान हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। अर्ली पार्ट ऑफ इजेक्शन पीरियड, व्हेन ब्लड स्टार्ट लीविंग वेंट्रिकल्स। तो ये साउंड कब प्रोड्यूस होती है, ये तो हमें पता चल गया कि आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के पीरियड के दौरान पैदा होती है। लेकिन अब हमने देखना है कि उसके दौरान भी कब पैदा होती है, जब अर्ली पार्ट ऑफ इजेक्शन पीरियड स्टार्ट हो, यानी जब हमारे पास ब्लड जिस तरह वोल्व्स ओपन होती है ना, तो हमारे पास ब्लड का फ्लो बहुत तेज हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे पास एक साउंड प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ पर देखते हैं काज ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड के काज क्या होते हैं, द मेन काज इज द सडन एंड सिमुलेटेनियस क्लोजर ऑफ मिट्रल वॉल्व और ट्राइकुस्पिड वॉल्व। ठीक है, इसका जो मेन काज होता है ना, अचानक से बंद हो जाना मिट्रल वॉल्व का और ट्राइकुस्पिड वॉल्व का, तो ये काज करती है फर्स्ट हार्ट साउंड। दीज आर कॉल्ड एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स, इसको हम एवी वॉल्व भी कहते हैं। ठीक है, तो ये दोनों वॉल्व्स को अगर कलेक्टिवली कहना हो तो हम इसे क्या कहते हैं, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व या फिर एवी वॉल्व। यहाँ पर
हमारे पास 4 फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए। सबसे पहला है वो है वाल्वुलर फैक्टर। इसमें क्या-क्या होता है, क्लोज़र ऑफ एवी वाल्व कॉज़ वाइब्रेशन। ठीक है? अभी जब एवी वाल्व्स क्लोज़ होती हैं वो सिर्फ़ वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती हैं, साउंड प्रोड्यूस नहीं करती हैं। तो जब वो वाइब्रेशन कहाँ पे प्रोड्यूस करती हैं, ये वाल्व लीफलेट्स पर वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती हैं। वाल्व लीफलेट्स को हम वाल्व फ्लैप्स भी कहते हैं। तो ये कॉर्डाई टेंडेनाई फिब्रस कॉर्ड अटैच्ड टू वॉल्व्स। और कहाँ पर, कॉर्डाई टेंडेनाई। कॉर्डाई टेंडेनाई क्या होते हैं, ये एक फिब्रस कॉर्ड होती है जो वॉल्व्स के साथ अटैच होती है। इसे हम क्या कहते हैं, कॉर्डाई टेंडेनाई। तो दिस इज द मेन काज, ये हमारे पास मेन काज है किसका, हार्ट साउंड के प्रोड्यूस होने का। ठीक है, ये तो अभी शुरुआत है, आगे आगे देखें होता है क्या। अब हम देखेंगे इसका वस्कुलर फैक्टर और फिर हम देखेंगे मस्कुलर फैक्टर। तो वस्कुलर फैक्टर क्या है, व्हेन ब्लड रशेस इनटू द aorta एंड pulmonary artery ड्यूरिंग इजेक्शन इट आल्सो कंट्रीब्यूट्स टू साउंड प्रोडक्शन। ठीक है, साउंड प्रोडक्शन में ये भी कंट्रीब्यूट करता है क्या, कि जब ब्लड रशेस होता है, जब ब्लड जाता है aorta में और pulmonary आर्टरी में इजेक्शन के दौरान, तो ये भी कंट्रीब्यूट किस में करता है, साउंड को प्रोड्यूस करने में। तो अब मस्कुलर फैक्टर भी होता है। अब है टेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकुलर मसल्स ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन एंड इजेक्शन आल्सो ऐड टू द साउंड। तो हमारे पास जो मस्कुलर फैक्टर है ना, वो भी ऐड कर देता है, साउंड को प्रोड्यूस करने में कंट्रीब्यूट कर देता है। तो जब इसकी कॉन्ट्रैक्शन होती है वेंट्रिकुलर मसल्स की ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, तो हमारे पास क्या होती है, साउंड प्रोड्यूस करने का बाइस बनती है। अभी हम इसका फोर्थ फैक्टर देखेंगे, एट्रियल फैक्टर। तो वाइब्रेशन प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन आल्सो कंट्रीब्यूट स्लाइटली। थोड़ा सा कंट्रीब्यूट एट्रियल फैक्टर भी करता है जब ये हल्की सी वाइब्रेशन प्रोड्यूस करता है। तो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, तो ये भी जरा सा बाइस बनता है हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने में। ठीक है, तो अब हम देखेंगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड के। फर्स्ट हार्ट साउंड की खसूसियात क्या हैं। ये लॉन्ग होती है, कि ये ज़्यादा देर तक रहती है, सॉफ्ट होती है, लो पिचड होती है, कि साउंड लाइक होती है लब। ड्यूरेशन इसकी होती है 0.10 टू 0.17 सेकंड तक। उसकी फ्रीक्वेंसी होती है 25 टू 45 साइकिल्स पर साउंड। ये इसकी फ्रीक्वेंसी होती है। ये सिर्फ आपने याद करना है कि फर्स्ट हार्ट साउंड की क्या खसूसियात हैं। अब इसे अच्छे से देख लीजिएगा। इसका ईसीजी से क्या रिलेशन है, तो रिलेशन विद ईसीजी है, फर्स्ट हार्ट साउंड कोइंसाइड्स विद द पीक ऑफ आर वेव्स इन ईसीजी। तो ये होता है कि कोइंसाइड विद द पीक ऑफ आर वेव के साथ ये पीक पर होता है ईसीजी में। अब हम अप्लाइड फिजियोलॉजी देखते हैं, तो अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड क्या है, ये स्प्लिटिंग है। स्प्लिटिंग का क्या मतलब है, रीडुप्लीकेशन। यानी इफ मिट्रल एंड ट्राइकुस्पिड valves डू नॉट क्लोज एट द सेम टाइम द साउंड स्प्लिट्स। ठीक है, अगर क्या हो कि अगर मिट्रल और ट्राइकुस्पिड valves हैं वो एक साथ बंद ना हो, तो क्या होता है कि इसकी साउंड भी स्प्लिट्स हो जाती है, इसकी साउंड टूट जाती है। इसके काजेज़ क्या होते हैं, यानी जो हमारे पास साउंड सेपरेट्स हो जाती है, उसके काजेज़ क्या होते हैं कि साउंड सेपरेट कब कब हो जाती है, जब मिट्रल और ट्राइकुस्पिड स्टेनोसिस हो, तब भी जो है इसकी फर्स्ट हार्ट साउंड सेपरेट हो जाती है, जो हमें डायग्नोसिस करने में मदद करती है। और दूसरा कब होता है, जब एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो, जब एट्रियल सेप्टल में डिफेक्ट हो, तब भी इसकी साउंड सेपरेट हो जाती है। अब हम देखेंगे सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड। ये जो अक्कर कहाँ पे अक्कर होती है, सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड अक्कर इन लो ब्लड प्रेशर। जब हमारा ब्लड प्रेशर लो हो तब होता है। सीवर हार्ट फेलियर हो, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो, या माइक्सीडिमा हो। ठीक है, तो हमारे पास जो हार्ट साउंड है ना, ये सॉफ्ट हो जाती है जब हमारे पास ब्लड प्रेशर हमारा लो हो जाता है। तो ये भी हमारे डायग्नोज करने में मदद करता है। सीवर हार्ट फेलियर हो, हार्ट फेलियर बहुत ज़्यादा हो जाए, सीवर हो जाए, तब भी ऐसा हो जाता है। तो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो जाता है, या फिर माइक्स एडिमा में भी ऐसा हो जाता होता है। कभी होता है कि जो हमारे फर्स्ट हार्ट साउंड होती है ना, वो बहुत ज़्यादा लाउड हो जाती है। जब लाउड होती है, किस केसेस में होती है, जब मिट्रल स्टेनोसिस हो तब ये लाउड हो जाती है। जब वोल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम हो, तब ये जो है साउंड, जो है फर्स्ट हार्ट साउंड जो वो लाउड होती है। एक्यूट र्यूमेटिक फीवर हो, या थिन चेस्ट वॉल हो जाए, या हमारी जो चेस्ट वॉल है ना वो थिन हो जाए, जो थिन वॉल हो जाती है ना, वॉल थिन हो जाती है, तो हमें साउंड ज़्यादा लाउड सुनाई देती है। तो इन केसेस में ये डायग्नोज करता है कि लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड क्यों हुई है। ये पॉसिबिलिटीज़ हैं फर्स्ट हार्ट साउंड की लाउड होने की। जब ये हमारे पास डिजीज़ हो जाती हैं, तब हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड लाउड हो जाती है। अब है कैनोन साउंड। वेरी लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड हेयर्ड ओकेशनली अकर इन वेंट्रिकुलर टैकिकार्डिया कंप्लीट एवी ब्लॉक। जब हमारे पास एवी ब्लॉक हो जाए, कंप्लीट
तब भी हमारे पास कैनोन साउंड होती है। कैनोन साउंड कैसे होती है? वेरी लाउड साउंड होती है, ठीक है? ये हमें अचानक सुनाई देती है, वेरी लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड, उसको हम क्या कहते हैं? कैनोन साउंड। तो ये किस केसेस में होती है? जब हमारे पास कंप्लीट एवी ब्लॉक हो जाए या वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो जाए, तब हमारे पास कैनोन साउंड सुनाई देती है। अब हम देखेंगे सेकंड हार्ट। हमारे पास अब आ जाती है सेकंड हार्ट साउंड व्हेन इट अकर्स। ये कब होती है? एट द एंड ऑफ प्रोटोडायस्टोल अर्ली रिलैक्सेशन फेज। देखिए प्रोटोडायस्टोल में होता है जब अर्ली रिलैक्सेशन फेज होता है ना, रिलैक्सेशन फेज के आगाज में हमारे पास सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देती है। उसका काज क्या होता है, क्यों हमें सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देती है, ये आवाज कहाँ से आती है, वो हम देखेंगे। ये सडन एंड सिमुल्टेनियसली क्लोजर ऑफ आयोटिक वोल्व। यहाँ पर आप देखें वर्ड इस्तेमाल हुआ है सिमुल्टेनियसली। सिमुल्टेनियस का मतलब क्या है कि एक साथ, अचानक एक साथ बंद हो जाना किसका? आयोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व का। ये काज बनता है सेकंड हार्ट साउंड की। हम इनको क्या कहते हैं? अगर हमने आयोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व को कलेक्टिवली पढ़ना हो तो हम इसे कहते हैं सेमिलूनर वॉल्व्स। तो आयोटिक वॉल्व एंड पल्मोनरी वॉल्व आर कलेक्टिवली कॉल्ड सेमिलूनर वॉल्व। इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये शॉर्ट होती है, फर्स्ट हार्ट साउंड लॉन्ग थी, ये शॉर्ट होती है, ये शार्प होती है, हाई पिच्ड होती है। इसकी साउंड की जो आवाज़ है वो साउंड लाइक डब होती है। ड्यूरेशन 0.10 टू 0.14 सेकंड होती है, यानी फर्स्ट हार्ट साउंड से कम होती है इसकी ड्यूरेशन। फ्रीक्वेंसी इसकी 50 साइकिल्स पर सेकंड होती है। अब इसका हम ईसीजी से रिलेशन देखेंगे। कोइंसाइड्स विद द टी वेव, ये टी वेव के साथ कोइंसाइड्स होती है और मे स्लाइटली प्रीसीड और फॉलो इट, ठीक है, उसे फॉलो करती है थोड़ा सा। तो ये टी वेव के साथ कोइंसाइड होती है हमारे पास सेकंड हार्ट साउंड। पहली जो हार्ट साउंड थी वो आर वेव के साथ कोइंसाइड होती है और जो सेकंड है वो हमारे पास टी वेव के साथ कोइंसाइड होती है। अब हमारे पास अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ सेकंड हार्ट साउंड में सबसे जो पहला आता है उसे हम कहते हैं स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग में क्या होता है कि फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग हो जाती है। ये कब होता है? अकर्स ड्यूरिंग डीप इंस्पिरेशन, ठीक है? डीप इंस्पिरेशन जब हम लंबे लंबे सांस लेते हैं ना, ड्यूरिंग इस डीप इंस्पिरेशन तब हो जाता होता है, इसकी स्प्लिटिंग हो जाती है। अब ड्यूरिंग इंस्पिरेशन हमारे पास क्या होता है? मोर ब्लड एंटर्स राइट वेंट्रिकल्स, पल्मोनरी वाल्व क्लोज स्लाइटली, लेटर दिस काज स्प्लिटिंग। तो ये क्या काज कर देता है? स्प्लिटिंग काज कर देता है। तो हमारे पास जो, जब हम लंबे सांस लेते हैं ना, तो हमारे पास जो ब्लड है वो बहुत ज़्यादा एंटर हो जाता है वेंट्रिकल्स में, ज़्यादा एंटर हो जाता है। तो हमारे पास क्या होता है? पल्मोनरी वाल्व क्लोज हो जाती है। जब पल्मोनरी वाल्व क्लोज होती है ना स्लाइटली, तो ये काज कर देती है स्प्लिटिंग का, ठीक है? ये स्प्लिटिंग काज कर। अब हमारे पास स्प्लिटिंग की भी किस्में होती हैं। एक होती है पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग, ये अकर्स इन, ये कब होती है? ये पल्मोनरी स्टेनोसिस हो जाए तब हमारे पास पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग होती है। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाए तब हमारे पास पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग होती है। राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो जाए तब हमारे पास पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग होती है। हमने देखा कि पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग किन किन केसेस में होती है, तो फिर हम टेस्ट करते हैं कि ये कौन सी स्प्लिटिंग है। फिर हमें पता चल जाता है कि अगर ये पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग है तो हमारे सामने तीन केसेस आते हैं: पल्मोनरी स्टेनोसिस, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। अब हमने फर्दर जो है ना इसको डायग्नोस करना होता है, तो उसके भी अलग से कुछ टेस्ट होते हैं। तो हमारे पास आती है रिवर्स, जिसे हम पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग भी कहते हैं। इसमें क्या होता है? आयोटिक वॉल्व क्लोजेस आफ्टर पल्मोनरी वॉल्व्स। तो ये आयोटिक वॉल्व क्लोज होती है पल्मोनरी वॉल्व में, यानी ये एक साथ क्लोज नहीं होती है। पहले आयोटिक वॉल्व क्लोज होती है, फिर पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होती है। तो ये अकल कब होता है? ये कब होता है? ये लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाए तब ऐसा केस होता है। जब आयोटिक स्टेनोसिस हो जाए तब ये केस होता है। जब लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो जाए तब हमारे पास रिवर्स पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग देखने को मिलती है। अब हम देखेंगे लाउड सेकंड हार्ट साउंड। जब सेकंड हार्ट साउंड बहुत ज़्यादा लाउड हो जाए तब क्या होता है? तब आयोटिक वॉल्व लाउड इन सिस्टेमिक हाइपरटेंशन एंड कोर्कटेशन ऑफ आयोटा, पल्मोनरी वॉल्व लाउड इन पल्मोनरी हाइपरटेंशन। अब जब सेकंड हार्ट साउंड लाउड होती है हमारे पास एक तो होता है आयोटिक वॉल्व की वजह से, दूसरा होता है पल्मोनरी वॉल्व की वजह से। आयोटिक वॉल्व में क्या होता है कि लाउड हो जाती है सिस्टेमिक हाइपरटेंशन में एंड कोर्कटेशन ऑफ आयोटा में। जब हमारे पास आयोटिक वॉल्व लाउड होती है तो हमारे पास दो केसेस होते हैं, एक होती है सिस्टेमिक हाइपरटेंशन और एक होती है कोर्कटेशन ऑफ आयोटा। इसी तरीके से पल्मोनरी वॉल्व लाउड होती है पल्मोनरी हाइपरटेंशन में। तो ये थी हमारे पास लाउड सेकंड हार्ट साउंड। आगे है सॉफ्ट सेकंड हार्ट साउंड। ये सॉफ्ट कब हो जाती है? अकर्स इन हार्ट फेलियर, डायरेक्ट हार्ट फेलियर। जब हार्ट फेल हो जाता है तब जो सेकंड हार्ट साउंड है ना वो सॉफ्ट हो जाती है, ठीक है? तो ये बहुत खतरनाक काम नहीं हो गया कि जब सेकंड हार्ट साउंड तो बहुत मेन चीज हो गई, जब ये सॉफ्ट हो गई तो फिर ये अकर्स इन हार्ट फेलियर होता है। जब हार्ट फेल हो जाए तब हमारे पास इसकी हार्ट साउंड क्या होती है? सॉफ्ट हो जाती है।
अब हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड है जिसे S3 भी कहा जाता है। ये कब अकर होती है? ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकल्स अर्ली डायस्टोल। यानी ये डायस्टोल में होती है जब हमारे पास रैपिड फिलिंग हो रही होती है ना, रैपिड फिलिंग के दौरान ये हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, ये रैपिड फिलिंग ये सारे फेज हमने हार्ट साइकिल में अच्छे तरीके से पढ़े हुए हैं, ये आप जाके देख सकते हैं। आल्सो कॉल्ड वेंट्रिकुलर गैलोप और प्रोटो डायस्टोलिक गैलोप। हम इसको क्या कहते हैं? हम इसे वेंट्रिकुलर गैलोप भी कह देते हैं और इसको प्रोटो डायस्टोलिक गैलोप भी कहते हैं। अब साउंड प्रोड्यूस होने की वजह क्या, हमने काज देखना है। रैपिड फ्लो ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स, तेज जो फ्लो होता है ना ब्लड का, तेज फ्लो वेंट्रिकल्स में, वो वाइब्रेशन ऑफ वेंट्रिकुलर वॉल का काज बनता है। जब वाइब्रेशन होती है तो वाइब्रेशन ऑफ कोर्डाइट टेंडेनाई भी होती है। जब वॉल की वाइब्रेशन होगी तो वाइब्रेशन ऑफ कोर्डाइट टेंडेनाई भी होगी। तो ये काज क्या कर देती है? हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड वो प्रोड्यूस कर देती है। अब हमने इसकी करैक्टरिस्टिक देखनी है। इसकी करैक्टरिस्टिक में हमारे पास क्या आता है? ये शॉर्ट होती है, लो पिच्ड होती है, ड्यूरेशन इसकी 0.07 टू 0.10 सेकंड होती है, फ्रीक्वेंसी इसकी 1 टू 6 साइकिल पर सेकंड होते हैं। और इसका जो रिलेशन है ना ईसीजी से, वो ये कि अपीयर्स बिटवीन टी वेव एंड पी वेव। ठीक है, ये किसके दरमियान में अपीयर होती है? हमने अगर इसका ग्राफ देखना हो ना ईसीजी में, हमने देखना हो कि भाई थर्ड हार्ट साउंड कहाँ है, तो हम उसको कहाँ पे तलाश करेंगे? हम उसे टी वेव एंड पी वेव के दरमियान में देखेंगे कि वो कहाँ है। ये किसके अंदर ऑडिबल होती है, यानी जहाँ पे हमें ये आसानी से सुनाई दे देती है, वो नॉर्मल होती है। चिल्ड्रन में हमें ये सुनाई दे देती है। एथलीट्स होते हैं, एथलीट्स क्या होते हैं? जो तमाशगीर नहीं होते, जो इससे तमाशा करते होते हैं, तो साइकिल पे चल लिया, एक पाँव से ये कर लिया तो वो कर लिया, तो वो उनको हम क्या कहते हैं? एथलीट्स कहते हैं। तो ये उसमें ऑडिबल होती है। ठीक है, और पैथोलॉजिकल अगर हम देखें कि अगर उसकी देखेंगे अगर कोई बीमारी हो तो उसमें अगर कोई होना तो वो होता है आयोटिक रीगर्गिटेशन में होती है, कार्डियक फेलियर में हमें ये सुनाई दे देती है, और डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। ये 3 केसेस हैं जहाँ पर हमें ये सुनाई देती है। तो इसका मतलब है कि जो थर्ड हार्ट साउंड है ना, उसका सुनाई देना अच्छी बात नहीं है। ठीक है, आप जो सुनने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये अच्छी बात नहीं आनी चाहिए आवाज़ जो है थर्ड हार्ट साउंड, तो ये प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए, इससे बचना ही चाहिए। अगर आप इसे अच्छे तरीके से सुनना चाहते हो तो फिर आप एपेक्स बीट एरिया, इस एरिया पे इसको आप अच्छी सुनाई देगी। और किसकी मदद से? विद बेल ऑफ स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप की बेल की मदद से। और पेशेंट लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, आप पेशेंट को लेफ्ट साइड पर लिटाकर, ठीक है, आप बेल ऑफ स्टेथोस्कोप से एपेक्स बीट एरिया पर इसको अच्छे तरीके से चेक कर सकते हैं, इसको सुन भी सकते हैं। अब हमारे पास है फोर्थ हार्ट साउंड, S4, और लास्ट हार्ट साउंड है ये हमारी। ये कब होती है? व्हेन इट अकर ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल लेट डायस्टोल। यानी ये एट्रियल सिस्टोल में होती है। ठीक है, हमारे पास फोर्थ हार्ट साउंड कब सुनाई देती है? एट्रियल सिस्टोल के दौरान। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम आल्सो कॉल्ड एट्रियल गैलोप और प्री सिस्टोलिक गैलोप भी कहते हैं। ठीक है, अगर हमने फोर्थ हार्ट साउंड के 2 नाम और भी हैं, एक है एट्रियल गैलोप और एक हमारे पास है प्री सिस्टोलिक गैलोप। अब इसके काज क्या है? अब इसके काजेज हैं फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया की, तो ये हमारे पास ये वाली साउंड प्रोड्यूस होती है। वाइब्रेशन ऑफ एट्रियल मसल होता है जिसकी वजह से वाइब्रेशन ऑफ एवी वॉल्व फ्लैप्स भी होता है। तो वेंट्रिकुलर वाल वाइब्रेशन ड्यू टू स्टिफनेस, तो उसकी वजह से वेंट्रिकुलर वाल भी वाइब्रेट हो जाती है क्योंकि स्टिफनेस आ जाती है। तो ये काज क्या कर देती है? ये हमारे पास फोर्थ हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने का काज होती है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये शॉर्ट होती है, लो पिच्ड होती है, ड्यूरेशन 0.02 टू 0.04 सेकंड होती है, फ्रीक्वेंसी इसकी 1 टू 4 साइकिल्स पर सेकंड होते हैं। अगर हम इसके ईसीजी के साथ इसका रिलेशन देखें तो ये अकर्स बिटवीन एंड ऑफ पी वेव एंड स्टार्ट ऑफ क्यू वेव। ये पाई जाती है पी वेव और स्टार्ट ऑफ क्यू वेव के दरमियान में। हमारे पास फोर्थ हार्ट साउंड का जो है वो ग्राफ नजर आता है ईसीजी में, पी वेव और स्टार्ट ऑफ क्यू वेव के सेंटर में। अब इसका सुनाई देना कोई अच्छी बात नहीं है। और ये कब सुनाई देती है? व्हेन इट बिकम्स ऑडिबल अकर व्हेन वेंट्रिकल्स आर स्टिफ, जब हमारी वेंट्रिकल स्टिफ होती हैं तब सुनाई देती है। या वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी में सुनाई देती है, लॉन्ग स्टैंडिंग हाइपरटेंशन में सुनाई दे सकती है, आयोटिक स्टेनोसिस में सुनाई दे सकती है। इन केसेस में हम इसे कैसे सुन सकते हैं? बेस्ट हेयर्ड एट एपेक्स एरिया, फिर एपेक्स एरिया इन सुपाइन और लेफ्ट सेमीलेटरल पोजीशन, इस पोजीशन में लटाकर हम इसे सुन सकते हैं। कहाँ पर? इन सुपीरियर और लेफ्ट सेमीलेटरल पोजीशन पर लटाकर पेशेंट को हम फोर्थ हार्ट साउंड भी सुन सकते हैं। अब हमारे पास है ट्रिपल हार्ट साउंड, जिसे हम गैलोप राइथम भी कहते हैं।
3 क्लियर हार्ट साउंड्स पर बीट। एक बीट में 3 क्लियर हार्ट साउंड का सुनाई देना हमारे पास ट्रिपल हार्ट साउंड होती है। तो ये काज्ड कैसे होती है? बाय एबनॉर्मल S3 और S4। एबनॉर्मल किसका हो जाना? साउंड थर्ड साउंड का और फोर्थ साउंड का एबनॉर्मल हो जाना, अलोंग विद S1 एंड S2 के साथ इसका एबनॉर्मल हो जाना काज किसका करता है? हमारे पास ट्रिपल हार्ट साउंड सुनाई देती है। ये किन केसेस में होता है? ये मायोकार्डियल इन्फाक्शन, सिविल हाइपरटेंशन, इन केसेस में हमारे पास ट्रिपल हार्ट साउंड हमें सुनाई देती है। तो ये भी डायग्नोज करने में मदद ही करती है दरअसल। अब क्वाड्रपल हार्ट साउंड भी हो जाती है। इसमें क्या होता है कि फोर्थ हार्ट साउंड हियर्स, इसको हम क्या कहते हैं? क्वाड्रपल हियर्स साउंड। फोर्थ ही हमारी हार्ट की साउंड है और फोर्थ ही सुनाई देती है। S1 S2 S3 S4, ये फोर्थ की फोर्थ हमें सुनाई देती है। ये किस केस में होता है? ये कॉन्गेस्टिव हार्ट फेलियर में होता है, यानी ये बहुत ही सीवियर केस है जब हमें फोर्थ की फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देने लग जाती है। अब हमारे पास सुमेशन गैलोप क्या होता है? इन फास्ट हार्ट रेट टैकीकार्डिया S3 एंड S4 मर्ज इनटू 1 सेकंड। ठीक है, सुमेशन गैलोप क्या होता है कि इन फास्ट हार्ट रेट की स्पीड में क्या हो जाता है कि टैकीकार्डिया, यानी टैकीकार्डिया इसको हम क्या कहते हैं? फास्ट हार्ट रेट को हम टैकीकार्डिया भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है? S3 एंड S4 मर्ज इनटू 1 सेकंड, ये 1 सेकंड के अंदर ही मर्ज हो जाती है। अब हार्ट साउंड को स्टडी करने के भी कुछ मेथड्स होते हैं। वो कौन से हैं? बाय स्टेथोस्कोप, हम स्टेथोस्कोप की मदद से भी सुन सकते हैं। एस्कुल्टेशन एरियाज में रखकर हम इसको सुन सकते हैं। मिट्रल एरिया में भी इसको रखकर सुन सकते हैं। तो लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन, ठीक है, बेस्ट फॉर फर्स्ट हार्ट साउंड, ये फर्स्ट हार्ट साउंड को सुनने के लिए बेस्ट है। दूसरा हम इसको ट्राइकुस्पिड एरिया में भी रखकर सुन सकते हैं। ओवर जाइफोइड प्रोसेस, ठीक है, इसका ये वाला प्रोसेस यूज करके। फिर हम इसको पल्मोनरी एरिया में रखकर भी सुन सकते हैं। तो हम इसको क्या कहेंगे? लेफ्ट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। कहाँ पर रखेंगे? सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में नियर स्टर्नम के करीब रखकर भी हम इसको सुन सकते हैं। फोर्थ, हम आयोटिक एरिया में भी रखकर इसको सुन सकते हैं। तब हम क्या करेंगे? राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस नियर स्टर्नम। तो ये हमें यहाँ पर रखकर हम इसको सुन सकते हैं। अब है व्हाट इज एपेक्स बीट? एपेक्स बीट क्या होती है? द आउटवर्ड थ्रस्ट ऑफ वेंट्रिकुलर एपेक्स अगेंस्ट चेस्ट वॉल ड्यूरिंग सिस्टोल इज कॉल्ड एपेक्स बीट। तो अब आपको पता चलेगा कि एपेक्स बीट क्या होती है। ये भी आपको, ये वाला जो है ना, पूरा आपको वाइवे में पूछा जा सकता है कि व्हाट इज एपेक्स बीट। तो आप बता दें कि द आउटवर्ड थ्रस्ट ऑफ वेंट्रिकुलर एपेक्स अगेंस्ट चेस्ट वॉल ड्यूरिंग सिस्टोल, इसको क्या कहते हैं? हम एपेक्स बीट कहते हैं। और हम हार्ट साउंड को किसकी मदद से सुन सकते हैं? माइक्रोफोन की मदद से भी सुन सकते हैं। तो सेंसिटिव माइक्रोफोन प्लेस्ड ऑन चेस्ट, इसको चेस्ट पर प्लेस करते हैं तो हमें क्या होता है? उसकी मदद से फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड हार्ट साउंड्स कैन बी हियर्ड क्लियरली। हम क्लियरली सुन सकते हैं माइक्रोफोन की मदद से फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड हार्ट साउंड। और दूसरा है बाय फोनोकार्डियोग्राम। बाय फोनोकार्डियोग्राम से क्या होता है? फोनोकार्डियोग्राफी इज रिकॉर्डिंग ऑफ हार्ट साउंड, हार्ट साउंड को रिकॉर्ड करता है यूजिंग इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसड्यूसर, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसड्यूसर्स को यूज कर अब कनेक्टेड टू रिकॉर्डिंग डिवाइस, अब इसको रिकॉर्डिंग डिवाइस के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। तो इसमें हमें क्या होता है? इसमें हमें फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देती है। फोर्थ हार्ट साउंड, अब जो फोर्थ हार्ट साउंड है ना, वो डिजीज के केस में ही जो हमें वो सुनाई देने में मिलती है। अब है अपीयरेंस इन फोनोकार्डियोग्राम। फर्स्ट हार्ट साउंड का 9 to 13 वेव जो होती हैं वो फर्स्ट हार्ट साउंड की होती हैं। इसी तरीके से 9 to 13 वेव जो है वो होती हैं फर्स्ट हार्ट साउंड की। दूसरा हमारे पास है क्रेसेंडो। तो इसमें क्या होता है? इंक्रीज इन एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड इंक्रीज हो जाता है, देन डाइमिन्यूएंडो, फिर डिक्रीज हो जाता है एम्पलीट्यूड। फिर हमारे पास जो सेकंड हार्ट साउंड है वो क्या होती है? वो 4 to 6 वेव्स की होती है। तो इसमें सेम एम्पलीट्यूड क्या रहता है? इसमें हमेशा एम्पलीट्यूड सेम रहेगा। सेकंड हार्ट साउंड में 4 to 6 वेव्स बनेगी, उनका एम्पलीट्यूड सेम रहेगा। लेकिन जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसमें सेम नहीं रहेगा, उसमें इंक्रीज भी होगा और डिक्रीज भी होगा हमारा एम्पलीट्यूड। इसी तरीके से थर्ड हार्ट साउंड में क्या होगा? 1 to 4 ग्रुप्ड वेव्स होगी। ग्रुप्ड में अब वेव्स होगी, वो भी कितनी? 1 to 4। ठीक है, ये हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड होगा। अब दूसरा हमारे पास है फोर्थ हार्ट साउंड। फोर्थ हार्ट साउंड में क्या होगा? 1 to 2 लो एम्पलीट्यूड वेव्स होगी। इसमें 1 to 2 होगी, लेकिन उनका एम्पलीट्यूड क्या होगा? लो होगा, क्योंकि फोर्थ हार्ट साउंड बहुत कम सुनाई देती है। तो इसका जो एम्पलीट्यूड होगा वो क्या होगा? बहुत कम होगा। तो अब ऑफन मर्ज विद फर्स्ट हार्ट साउंड, ये हमें देखने को मिलती है कि ये मर्ज हुई होती है। किसके साथ मर्ज हुई होती है? फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ ये मर्ज हुई होती है। ठीक है, फोर्थ जो हमारे पास हार्ट साउंड है वो फर्स्ट हार्ट साउंड के साथ मर्ज हुई होती है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। तो अगर आपको अच्छा लगा है आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपना फीडबैक भी दीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।